2019 से हुई टिनाइटस की समस्या को हिमांशु डॉक्टर स्पेक्ट्रा के साथ कैसे ठीक कर रहे हैं, आइए सुनते हैं उनका फीडबैक। हेलो हिमांशु अच्छा। सर, नमस्ते। हिमांशु जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ अपना फीडबैक शेयर करने के लिए। आप मुझे बताएंगे आपकी एज कितनी है एंड आप कहाँ से बिलोंग करते हैं? मेरी ये 31 एज है और मैं बरेली से बिलोंग करता हूँ। अच्छा, तो ये टिनाइटस की प्रॉब्लम आपको कब और कैसे शुरू हुई और इसके लिए आपने क्या किया, कहाँ दिखाया? लगभग से प्रॉब्लम को 4 साढ़े 4 साल हो गए हैं हमें। हम्म। और मैंने हर जगह दिखाया, बरेली में भी दिखाया, दिल्ली में भी दिखाया। हम्म। कहीं से कोई खास रिलीफ मिला नहीं। हर जी। जगह दवाई चलती थी, लेकिन पूरा आराम कहीं से नहीं मिला। हम्म। फिर आपको डॉक्टर स्पेक्ट्रा के बारे में कैसे और कब पता चला? मुझे यूट्यूब से आपके बारे में पता चला था, हम्म। तो उसी से मैं देख के आपके पास आया था। अच्छा, तो अभी आपने अगस्त में स्टार्ट किया है 2025 में, तो अभी ओवरऑल क्या डिफरेंस है, कैसा फील कर रहे हैं? अब डिफरेंस ये है, मतलब पहले मुझे दिक्कत होती थी, दवाई भी मैं लगातार 3 टाइम खाता था। अब दवाई मैंने मात्र 1 टाइम कर दी है, रात के टाइम बस 2 गोली खाता हूँ। बाकी दवाई ना के बराबर कर दी है, और बाकी आराम है, मुझे लगता है 50% तो आराम हो गया। अच्छा। अब मतलब दिक्कत नहीं लगती है, अब किसी चीज में परेशानी नहीं लगती, हल्की हल्की आवाज लगती है, जैसे हम्म। दबाव कान को तो महसूस होती है। हम्म। वैसे नहीं पता चलता कि आवाज है, जैसे चलते फिरते रहो तो नहीं जी पता जी। चलता, बाकी कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। तो ओवरऑल अगर मैं पूछूं परसेंटेज वाइज, तो 50% अभी आपको लग रहा है, और क्वालिटी ऑफ लाइफ भी ठीक है, जैसे नींद आना, सर में भारीपन, सब ठीक है अभी उसमें भी? ना ना ना, वो कुछ नहीं है, वो कुछ नहीं है। जब से मशीन लगा रहे हैं, शुरू में थोड़ी सी हुई थी दिक्कत, एक हम्म। आध मैंने लगा था हमें कुछ, हम्म। लेकिन अब इतनी ऐसी कोई परेशानी नहीं है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं लग रही। अच्छा, तो अगर जैसे आपको काफ़ी लोग सुन रहे होंगे अवेयरनेस के लिए, आप उनको कुछ बताना चाहेंगे कि जिसको टिनाइटस की समस्या हो वो क्या करे इसके लिए? कोई एडवाइस जी आपकी साइड ठीक है, से? मैं चाहूंगा कि अगर जिससे ये बात आ जाए तो उसकी दिक्कत सॉल्व होगी, वैसे ना सॉल्व होगी। हम्म। क्योंकि दवाई से कोई खास आराम है नहीं। जी। दवाई खाते रहो, बस उतनी ही आराम रहता है, हम्म। बाकी और कोई खास से आराम मिलता नहीं है। अच्छा, तो मतलब जड़ से इलाज नहीं है और किसी से। तो अभी आपके पास डिवाइस है इस समय, आप एक बार दिखा सकते हो क्या वीडियो कॉल में? डिवाइस है। अच्छा, ठीक है। थैंक यू सो मच हिमांशु। क्या एक लास्ट चीज़, क्या ये फीडबैक में हमारे डॉक्टर स्पेक्ट्रा के यूट्यूब पे डाल सकती हूँ अवेयरनेस के लिए? जी जी, कोई बात नहीं, कोई ठीक है, दिक्कत नहीं। थैंक यू सो मच।